بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ہر قسم دی حمد و ثنا تعریفات تسبیحات اللہ سبحانہ و تعالی دی ذات گرامی تے درود و سلام امام الانبیاء خطیب الانبیاء شفیع المسلمین رحمت للعالمین ساری کائنات رہبر رہنما پیشوا مقتدا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے آج دے عظیم شان اور فقید المثال خطبہ جمعہ دے اندر انشاءاللہ الرحمن اللہ ارحم الراحمین دی عطا کردہ توفیق دے نال میاں بیوی دے حقوق کی نے اور ایسا یہ پکیزہ رشتہ ہے کہ ان دے بارے انشاءاللہ الرحمن کتاب و سنت دی روشنی دے اندر تواڈے سامنے او چیزاں بیان کرن دی کوشش کراں گا جن دے تے انشاءاللہ تسی عمل کر کے اپنی زندگی نو پرسکون بنا سکو گے اور انہاں باتاں نو سمجھنا ضروری ہے۔ قرآن ایک ایسی کتاب ہے اگر بندہ ان دی ہر بات تے عمل کرے تو یقیناً جس طرح بندہ دعا کردا ربنا آتینا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرت حسنتا وقنا عذاب النار، اے اللہ میری دنیا دی زندگی آسن بنا دے، بہترین بنا دے اور میری آخرت بھی بہتر کر دے، کیونکہ دنیا جڑی ہے اے آخرت دی کھیتی ہے۔ جی میں بندہ ایتھے محنت کرے گا، عمل کمائے گا، یا جڑا بیج بوئے گا کل آخرت والے دن اندا پھل حاصل کر لے گا۔ تے دعا فرماؤ ہاں اللہ ساڈی دنیا دی زندگی بہتر فرمائے اور اللہ پاک ساڈی آخرت بھی بہتر فرمائے اور اللہ توانو مینو جڑے بزرگ آئے ہو، نوجوان آئے ہو، بچے آئے ہو، میریا ماما بہنا بیٹیاں آئیاں، اللہ تمام نو جہنم کولو آزاد فرمائے۔ یہ بات کوئی چھوٹی نہیں، اللہ سانو دین اسلام دے اتے زندگی بسر کرن دی توفیق نصیب فرمائے۔ عورت معاشرے دے اندر ایک بڑا اعلیٰ عرفہ مقام رکھ دیئے اگر وہ اس چیز نو سمجھ لوے کہ اسلام نے انو کنی عزت دیتی ہے۔ اما جی عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ مزکیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اس حدیث دی راوی نے اسلام آن تو پہلا مکے دے جڑے حالات سن انہاں دے اندر عورت نو اینا ذلیل کیتا جاندا سی، رسوا کیتا جاندا سی، نکاح دے مختلف جڑے طریقے سن اور رائج ہو چکے سن، ایک عورت دے نال کئی مرد جڑے نے تعلق قائم کردے سن جن دے نال ان دی تصدیل ہندی سی، اور انہاں دے وچوں کئی ایسے طریقے سن کہ جن دے وچ یہ بھی پتا نہیں سی چلدا کہ بیٹا کہندا یا بیٹی کہندی ہے۔ اللہ تمام خرافات تو بچا کے سانو دین اسلام تے عمل پیرا ہون دی توفیق نصیب فرمائے۔ اور اسلام نے نکاح ایک ایسا بہترین طریقہ دیتا ہے جن دے نال میاں بیوی دے اندر محبت بھی پیدا ہوندی ہے اور ایک دوجہ دا ہننا لباس اللہ کم وانتم لباس اللہ ہننا، ایک قرآن دے الفاظ نے، ایک دوجہ دے لباس بندے نے، ایک دوجہ دا پردہ بندے نے سبحان اللہ۔ اور اسلام نے آ کے عورت نو او حقوق دیتے، یعنی بیٹی ہوئی اللہ پاک نے عزت نہ نوازیا، اگر بہن ہوئی اللہ پاک نے عزت نہ نوازیا، اگر ماں بنی اللہ پاک نے عزت نہ نوازیا، اور نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیسے جمعہ تو ہاں سماعت فرمایا سی جدو میں حقوق والدین بیان کیتے سن کہ نبی پاک کو ایک آدمی آیا آن کے کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماپیاں بھی چون
बहुता हक किंदा। आपने फरमाया पहला हक तेरी अम्मी दा, और दूसरा सोने हक किंदा फरमाया तेरी अम्मी दा, तीसरा सोने हक किंदा फरमाया तेरी अम्मी दा। यानी तीन हक मां वो औरत ही है ना जिन्हों इस्लाम ने हकूक अता किए ने, ते भैन नाल भी अल्लाह के नबी ने शफ़त का हुक्म फरमाया, ते बेटी नू रहमत करार दिता है सुबहान अल्लाह। और उस तो बाद अगे सुनना नबी पाक अलैहि सलात व सलाम ने फरमाया, वालिदैन नाल एहसान करन तो बाद तुसी अपनी बीवी नाल सब तो ज्यादा एहसान करो। दसो इस्लाम ने किन्नी औरत नू इज्जत दी है, इंशाल्लाह बातां तुहाडे गोश गुजार करांगा। पहले बुनियादी बात समझना, जिस आयाते करीमा नू मैं तुहाडे सामने तिलावत कीता है, तुहानू मैनू पैदा करन वाला कौन है बोलो। ते अल्लाह पाक ने सूरा फुरकान लो कुरान सुनना ते ईमान ताज़ा फरमाना। अल्लाह फरमांदे ने वाहू अल्लाज़ी खलक़ मिनल माई बशरन। आखो अदरा सुबहान अल्लाह, ठंड दूर हो जाए, अल्लाह तुहाडे अंदर किताब सुन्नत दी गर्मी पैदा फरमाए। वाहू अल्लाज़ी खलक़ मिनल माई बशरन फजअलहू नसबन वसिहरन। अल्लाह पाक दे कुरान ऐलान फरमाए, असा इंसान नू पैदा कीता, वाहू अल्लाज़ी खलक़ मिनल माई बशरन फजअलहू नसबन वसिहरन वकान रब्बुका कदीरन। इंदे अंदर बात समझना, अल्लाह इस मुकाम ते फरमा रहे ने, असा इंसान नू पानी तो पैदा कीता, इनू इंसान बनाया, फिर इनू नसब वाला बनाया, इंदा तारफ भी बनाया, नसब वाला बनाया, ते ससुराली रिश्तेदारा वाला बनाया। जो तो बंदा किसी की बेटी अपने निकाह दे अंदर ले आंदा है, और ससुराल वाले रिश्तेदार बनते ने, यह गल कोलो नहीं, ये कुरान की गल है। और तेरे ते मेरे पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए, एक दूजे नू तोहफे दिया करो, मुहब्बत पैदा हुंदी है। आपने फरमाया जिन्हें तेनू अपनी भैन दे दी है, बेटी दे दी है, सुबहान अल्लाह, उनके नाल मुहब्बत दा तोहफियां दे अंदाज दे अंदर इजहार करिया कर। वो जिन्हें तेनू अपनी बेटी दे छड़ी है, या अपनी भैन का रिश्ता तेरे नाल कर दिता, बुरी नजर नाल ना वेखिया कर। ऐते मुआशरे की बीमारी है, लोगों के नहीं, मेरा साला चंगा नहीं, मेरा सुसर चंगा नहीं, मेरी सस चंगी नहीं, ये लोगों ने ऐसिया रस्मा बना लिया ने, ऐसे नफरत वाले बीज बोझ दिते ने, जिन्होंने इस्लाम ने रौंद के रख दिता है। अल्लाह फरमाते ने ससुराली रिश्तेदारा दी, और नबी पाक ने फरमाया ससुराल वालिया की इज्जत करया करो। वकाना रब्बू का कदीर, ये सारे काम करते कौन कादर है, सुभान अल्लाह। और दूसरा कुरान का मुकाम सुनना, वमिन आयाती अन खलकुम मिन अनफुसिकुम वमिन आयाती अन खलकुम मिन तुराबिन सुम्मा इज़ा अंतुम बशरुन। अल्लाह फरमांदे ने असा तुहानू मिट्टी तो पैदा फरमाया, उते फरमाया पानी तो, इत्थे फरमाया खलकुम मिन अनफुसिकुम, फिर एक जान विचों पैदा फरमाया, असा तुहानू मिट्टी तो पैदा कीता, पानी तो पैदा कीता, और चलदा फिरदा तुहानू इंसान बनाया, सुभान अल्लाह। और इस आयते करीमा वल गौर करना, इंसान की असमत की है, सुभान अल्लाह। वमिन आयाते ही अन खलकलकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजल तस्कुनू इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमत। दिल लगी ना बात सुनना, ये कुरान दे कीमती फुल हीरे जवाहरात मोती अपनियां झोलियां दी जीनत करके रिश्तेदारां दी पहचान करना, और बीवी तुहाडे वास्ते औरत किड्डी वड्डी अल्लाह ने नेमत बनाई है, इहदी कदरों कीमत दी पहचान करना, और अपने अंदर हौसला पैदा करना, इंशाअल्लाह रहमान तुहाडी जिंदगी आसन बन जाएगी, तुहाडा घर जन्नत दी क्यारी बन जाएगा। अल्लाह फरमांदे ने वा मिन आयाते ही अन खलकलकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजल तस्कुनू इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमतन इन फी ज़ालिका लआयातिल लिक़ौमी यतफक्करून।
अल्लाह फरमांदे ने मेरिया निशानिया विचों ये भी निशानी है, अल्लाह ने तुआडे जिनस विचों तुआडे वास्ते औरत नू पैदा फरमाया है। अल्लाह ने औरत नू पैदा फरमाया है तुआडी तस्कीन वास्ते, निकाह करन वास्ते, और तेरे ते मेरे पैगंबर जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दुनिया कुल्लो हा मताउन, सारी दुनिया एक साधो समान है, पर सब तो बेहतरीन जड़ा समान है, हाय सब तो बेहतरीन जड़ी मताए, खैरु मताए दुनिया अलमरअतु सालिहा। फिर कहो अदरा सुभान अल्लाह, सब तो बेहतरीन मता नेक औरत है, जिन्हों नेक बीवी मिल जाए सब तो अच्छा वो समान है सुभान अल्लाह। और तेरे ते मेरे पैगंबर जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस औरत विच चार खूबियां ने सुभान अल्लाह, वो केड़ी औरत जड़ी पांच नमाजा पढ़ती है, रमजान दे रोजे रखती है, अपने वजूद परदे की हिफाजत करती है, और अपने मंदी ताबिया दारे फल तदखुलु मिन अय अबवाबिन जन्नति शात, इस खुश नसीब औरत वास्ते जन्नत दे अठ दरवाजे खोले जानगे, इस खुश नसीब औरत वास्ते जन्नत दे अठा दरवाजिआं विचों आवाज पैंदी होएगी, नी मेरी मां भैण गौर करना अल्लाह पाक ने तेरा किन्ना मुकाम बनाया। अल्लाह पाक दे सोने नबी ने ऐलान फरमाया वल तदखुलु मिन अय अबवाबिल जन्नती, जदों इंदे वास्ते जन्नत दे दरवाजे खोले जाणगे। और इत्थे ही सुनना तेरे ते मेरे आका फरमांदे ने नेक औरत जड़ी है मर्दा नालो पहलो जन्नत विच जाएगी। अल्लाह पाक नू पर्दा ते सोना लिबास पहना के खुशबू अंदर अल्लाह पाक सोनिया सवारियां दे जन्नत में चले जाएगा, कई जोड़े दुनिया ते भी कठे ते कल जन्नत में भी कठे ने। इत्थे ही सुनना गल आई है केड़ा जोड़ा है जिंदे बारे सोने नबी ने फरमाया सुभान अल्लाह। अम्मा जी ऐशा सिद्दीका जड़ा मां नू मनदा के रज़ी अल्लाह तआला ना, अज दा जुमा याद करना, अम्मा जी ऐशा सिद्दीका बैठिया ने, ओ काली सुबान वाला काली दिमाग वाला काली सोच वाला रोंदा ते रोंदा रवे, ओ पिटदा ते पिटदा रवे, जेड़िया जोड़िया अरशां वाले खुदा ने जोड़िया ने कोई तोड़ सकदा, कोई तोड़ नहीं सकता। मेरे आका फरमांदे ने अंत सौ जाती फिर दुनिया वल आखिरा, ऐशा तू दुनिया ते भी मेरी बीवी है, कल बहिश्त विच भी मेरी बीवी होएगी। आओ जरा सुनते हैं लल, ये ते नबी पाक दी गल है। और जड़ी औरत ने अपने खावन दी ताबेदारी की दी होए, फरमा बरदारी की दी, अजवा जल्ली तस्गुनु इलैहा वजाला बैनकुम मवद्दतम व रहमा, ए कुरान कह रहे है जड़ी बीवी तुआडी है, जड़ी औरत तुआडी बीवी बनती है तुआडी सुकून दी जगह है, उंदे ते ताड़े दरमियान मुहब्बत दा रिश्ता कैम हो जाता है। व रहमतन तो मुराद की है खावन दिन रात मजदूरी कर दे, बार जनाब सारे कम काज कर दे, बीवी नू सुकून देंदा, उंदा खर्चा बर्दाश्त कर दे, उंदा लिबास दा खर्चा, उंदे रहन सहन दा खर्चा, उंदे वास्ते मकान बनांदा, ये रहमत है। अगर ये रहमत ना हो बीवी दे ते कौन उन्हें एक दिन रखना बर्दाश्त करे। आओ जरा सुनो, मवद्दतन व रहमत इन्ना फी ज़ालिका लआयातिल लिकौमी यतफक्करून, ए गल्ला गौरो फिक्र वालियां ने सुनो, तेरे ते मेरे आका जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कोल इक सियाबी बैठा है, सोनिया महबूबा मेरी बीवी, सियाबी अपनी बीवी दी तारीफ कर रहा, कहो सुभान अल्लाह। ओ जड़ी चंगी बीवी होवे राह देन वाली होए, फसादन ना होए लड़ाई करन वाली, हुण वाद किथे गई है, लड़ाई करन वाली झगड़ा करन वाली,
ਕਈਆਂ ਨੇ ਖਾਵਨ ਨੂੰ ਤਾਕ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਬਚਾਏ, ਆਮੀਨ ਕਹਿ ਦਿਓ। ਅੱਲਾ ਬੀਵੀ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਕੂਨ ਹੀ ਮਿਲੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਟੁਰ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਠੰਡੀ ਕਰੇ। ਗੱਲਾਂ ਦੋਵੇਂ ਹੀ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਬੀਵੀ ਅੱਛੀ ਹੋਏ ਖਾਵਨ ਨੂੰ ਸਕੂਨ ਦੇ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਤਾਰੀਫ ਕਰਦਾ। ਇਵੇਂ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਅੰਦਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਸਿਆਬੀਆਂ ਦਾ ਸੋਹਣਿਆ ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਕੀ ਆਂਦਾ, ਮੇਰੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਘਰ ਜਾਂਦਾ ਵਾਂ ਤੇ ਆਂਦੀ ਏ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਦਾ ਤਾਜ ਆਏ, ਸੁਭਾਨ ਲਈ ਕਹਿ ਦਿਓ, ਮੇਰੇ ਸਰ ਦਾ ਤਾਜ ਆਏ, ਮੇਰਾ ਆਕਾ ਆਇਆ, ਤੇਰਾ ਆਉਣਾ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਏ। ਔਰ ਸੋਹਣਿਆ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਗਮ ਜ਼ਦਾ ਹੁੰਨਾ, ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਕੋਲ ਬਹਿ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹਮਦਰਦੀ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਦੀ ਏ, ਆਂਦੀ ਏ ਗਮ ਨਾ ਖਾਇਆ ਕਰ, ਬੀਵੀ ਕਿਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਏ, ਉਹ ਬੋਲੋ ਆਪਣੀ ਆਹਰਤ ਸੰਭਾਲ ਲਈ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਆਹਰਤ ਵੀ ਠੀਕ ਕਰ ਲਈ ਹੈ। ਬੀਵੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਨੂੰ, ਬੋਲੋ, ਖਾਮਦ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ, ਤਸੱਲੀਆਂ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਸੋਹਣਿਆ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਦੀ ਏ। ਹੁਣ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੇ ਅੱਗੋਂ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ, ਅਲਫਾਜ਼ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਤੇ ਸਦਕੇ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ। ਆ ਵੇਖਣਾ ਔਰਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੁਣੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਵੇ ਆਉਣ ਵਾਲਿਆ ਮੇਰਿਆ ਗੁਲਾਮਾ ਸਿਹਾਬੀ, ਤੇਰੀ ਬੀਵੀ ਨੇ ਅੱਧੇ ਮੁਜਾਹਦ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹਾਸਲ ਕਰ ਲਿਆ ਏ। ਜਿਵੇਂ ਮੁਜਾਹਦ ਜਿਹੜਾ ਲੜਦਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਸਵਾਬ ਦਾ ਠਿਕਾਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੀ ਬੀਵੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਏਡੀ ਅੱਛੀ ਬੀਵੀ। ਔਰ ਤੇਰੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕੋਲ ਇੱਕ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਆਇਆ, ਸੋਹਣਿਆ ਹਾਏ ਔਰਤ ਆਈ, ਸੋਹਣਿਆ ਜਿਹੜੇ ਮਰਦ ਨੇ ਇੰਨਾ ਬੜਾ ਅਜਰੋ ਸਵਾਬ ਹਾਸਲ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ, ਕਿਹੜੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, ਕਿਹੜੇ ਜੁਮਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, ਕਿਹੜੇ ਬਿਮਾਰ ਪੁਰਸੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਿਹੜੇ ਨਮਾਜ਼ੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਿਹੜੇ ਹਜ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਿਹੜੇ ਉਮਰਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਤੇਰੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਏ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਔਰਤ ਆਪਣੇ ਖਾਮਦ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਬਣਾਓ ਸੰਗਾਰ ਕਰਦੀ ਏ, ਲਿਬਾਸ ਸੋਹਣਾ ਪਾਉਂਦੀ ਏ, ਸੋਹਣਾ ਬੋਲਦੀ ਏ, ਖਾਮਦ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਏ, ਅੱਲਾ ਇਹਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਸਵਾਬ ਅਤਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਸੁਣੋ ਦਰਾ ਤੇ ਆਣ ਨਾਲ, ਔਰਤ ਹੈ ਕੀ ਹੈ? ਲੋ ਸੂਰਾ ਨਿਸਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਯਾ ਅਯੁਹਾ ਨਾਸੁ ਤਕੂ ਰੱਬਕੁਮ ਅੱਲਜ਼ੀ ਖਲਕਕੁਮ ਮਿਨ ਨਫਸਿਂ ਵਾਹਿਦਾ ਵਖਲਕ ਮਿਨਹਾ ਜ਼ੌਜਾ ਵਬਸਾ ਮਿਨਹੁਮਾ ਰਿਜਾਲਨ ਕਸੀਰਨ ਵਨਿਸਾ ਵਤਕੁ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਜ਼ੀ ਤਸਾਲੂਨਾ ਬਿਹਿ ਵਲ ਅਰਹਾਮ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا ਕਿਹੜੀ ਸੂਰਤ ਹੈ ਬੋਲੋ ਤੇ ਕਿੰਨਵੇਂ ਸਪਾਰੇ ਵਿੱਚ ਕਦੀ ਪੜ੍ਹੀ ਹੋਏ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੋਏ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦਾ ਜਿਵੇਂ ਕੰਮ ਲਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਆ ਨਿਕਾਹ ਪੜ੍ਹਾਓ ਜੀ ਜਲਦੀ ਇਹ ਨਿਕਾਹ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਐਤ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬੋਲੋ ਅੱਲਾ ਅਕਬਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨੰਬਰ ਲੈ ਗਿਆ ਚੌਥੇ ਸਪਾਰੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂਜੀ ਬੜਾ ਨੰਬਰ ਲਿਆ ਯਾ ਯੁਹੰਨਾ ਸੁਤਾ ਸੂਰਾ ਨਿਸਾ ਕਿੰਨੇ ਸਪਾਰੇ ਵਿੱਚ ਓਏ ਹੁਣ ਤੇ ਬੋਲ ਪਵੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿੰਨੇ ਸਪਾਰੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਹਾਂ ਆ ਵੇਖੋ ਮੀਆਂ ਬੀਵੀ ਦਾ ਤਾਲਕ ਕੀ ਹੈ ਕਿੰਨਾ ਪਿਆਰਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ ਕਿੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਲੋਗੋ ਡਰੋ ਤੇ ਕਿੰਦੇ ਕੋਲੋਂ ਜਿਹਨੇ ਪਹਿਲੋਂ ਕਿਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਬ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੋ ਵਸਲਾਮ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਅੱਬਾ ਜੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੱਗਦਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਸਲੀ ਤੋਂ ਕਿਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਅੰਮਾ ਜੀ ਹਵਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਫਿਰ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਬਣਾਇਆ ਜੋੜਾ ਬਣਾਇਆ ਮੀਆਂ ਬੋਲੋ ਖਾਵਨ ਤੇ ਬੀਵੀ ਬਣਾਇਆ ਹੋਰ ਸਾਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕੁਛ ਲੋਕ ਆਖੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮੌਸਮ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੌਸਮ ਏ ਉਹ ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜੁਮਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਾਇਬ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਨਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਿਕਾਹ ਹੋਏ ਨੇ ਅੱਲਾ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਸਮਝ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਆਓ ਤੇ ਸਹੀ ਨਾ ਸੁਣੋ ਨਿਕਾਹ ਕਿੱਡੀ ਬਾਬਰਕਤ ਚੀਜ਼ ਏ ਤੇ ਅੰਮਾ ਜੀ ਦਾ ਨਿਕਾਹ ਹੋਇਆ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਤ
तस्कीन वास्ते। फिर अल्लाह पाक ने अगों मर्द भी वधाए ते औरतां भी वधाइयां। अल्लाह पाक भी फरमांदे ने वत्ताकुल्ला हल्लाजी तसावलूना बिही वल अरहाम। कवो सुभान अल्लाह। मैनू पता अज हर वारी मैनू आखना पैना कवो सुभान अल्लाह। मैं भी थोड़िया नब्जा समझना सुनो ते आन लल। अल्लाह फरमांदे ने उस अल्लाह कोलों डरो। अल्लाह की कहिंदे ने किंदे कोलों डरो? मेरे कोलों डरो। आ जड़ा रिश्ते नाते जोड़ दे हो ए किंदे नाम ते सवाल कर दे हो? किसे दी बेटी दा रिश्ता लेंदे हो? किसे नाल अपनी भैन दा रिश्ता कर देंदे हो? किंदे नाम तो कर दे हो? अल्लाह फरमांदे ने डरो डरो वल अरहाम। रिश्ते ना तोड़ो रिश्ते ना जोड़ो। इन ये तोड़ो जोड़ो तोड़ो ना वल अरहाम। इन अल्लाह कान अलैकुम रकीबा। तुहाडा निगेबान कौन है? तुहानू कौन वेंदा पिया? सुभान अल्लाह। कौन वेंदा पिया? उंदे कोलों डरो। रिश्ते नाते जोड़ो तोड़ो। ए दो खानदान जोड़दे ने मुहब्बत नहीं ते होर की है? ए रहमत नहीं ते होर की है? हाय जड़ी लड़की है पंजाब दी होए ते दूल्हा जनाब सिंध दा होए, इंज करके रिश्ता जुड़ जांदा है। मुहब्बत पैदा हो जांदी है, मुहब्बत पैदा हो जांदी है। ए नबी पाक दी सुन्नत है, सुन दरा ते आन लल। और तेरे ते मेरे पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, हदीस पाक अंदर मौजूद है। या माशर सबाब मन इस्तता मिनकुम अल बादा फदा फल यतज़वज फइन्नहु इन्नहु अगज़ु लिल बसर वाहसन लिल फरज। मेरे आका फरमांदे ने नौजवानों निकाह करो जड़ा तुहाडे विच ताकत रखदा है। आ वेखना अज दे लोग मुतालबात बड़े ने, लेकिन इस्लाम ने किन्ने आसान रास्ते पैदा फरमाए ने। निकाह करो, निकाह नाल दीन मुकम्मल हुंदा है। बंदे दा दीन ईमान मुकम्मल हुंदा है। वो जड़ा निकाह कर लैंदा है अद्धा दीन मुकम्मल हो जांदा है, बाकी दीन ते अमल पैरा हो जाए। सुभान अल्लाह। इतना बड़ा फरीद है। मेरे आका फरमांदे ने इहदे नाल तुहाडी नज़र पाक हो जांदी है, तुहाडी शर्मगाह दी हिफाजत हो जांदी है। सुभान अल्लाह। निकाह एडी बरकत वाली चीज है। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है जो बंदा निकाह करता है तो चार चीजां दा विहाय चीजां वल नजर पैंदी है। सुनना, चार चीजां वल नजर पैंदी है। या तो किसी औरत दा माल वेंदा है, या उंदा खानदान वेंदा है, या उंदा उसनों जमाल वेंदा है, या उंदी दीनदारी वेंदा है। पर सारियां गल्लां छड़ दई, दीनदारी नूं अपना लई। ना माल वेखी, ना हुसन वेखी, ना नसब वेखी, भावें माड़े कर दी क्यों ना होए। लो हुण कुरान सुनो। वला तन के हुल मुशरिकाती हत्ता युमिना वला अमतुम मुमिनतुन खैरुम मिन मुशरिकाती वलौ अअजबतकुम वला तन के हुल मुशरिकीना हत्ता युमिनु वला अब्दुम मुमिनुन खैरुम मिन मुशरिकीन वलौ अअजबकुम उलाइका यदउना इलन नार वल्लाहु यदउ इलल जन्नति वल मग़फिरति बिइज़्निहि वयुबय्यिनु आयातिहि लिन्नासि लअल्लहुम यतज़क्करून। अल्लाह फरमांदे ने कोई मुशरक औरत, कोई बंदा जड़ा मुसलमान है मुशरक औरत ना निकाह। हाय हाय, बात बड़ी वड्डी है। मुशरक औरत मालदार होए उंदा माल ना वेखे, की वेखे? ईमान वेखे। वाला आमा तुम मोमिना तुन खैरुम मिन मुशरकातीम वलौ अअजबतकुम। अगर तेनू चंगी लगदी है उसे बावजूद ओ बेहतर है, भावे लौंडी होए माड़े करदी होए, ईमान वाली होए। बोलो की होए? ईमान वाली होए। अज इंतखाब है वे नाम लिहाज मुसलमान बने फिर दे हो, वेंदे हो किन्ना जे हेद मिलेगा। वला तनकिहुल मुशरिकाति हत्ता युमिना वाला आमा तुम मोमिना तुन खैरुम मिन मुशरिकातीम वलौ अअजबतकुम। कुरान दी आयत अगे की आखे?
اگر عورت ہوئے مومنہ ہوئے تے مشرق پاوے تگڑا ہوئے ان دے مقابلے وچ غلام پسند کر دیے جڑا مومن ہوئے جڑا مومن ہوئے اولائک یدعون الی النار اے لوگ توانوں اگ ول بلاندے نے واللہ یدعو الی الجنہ اللہ توانوں کدھر بلاندا ہے بولو توانوں ترجمہ سمجھ آیا اللہ توانوں کدھر بلاندا ہے گل واضح ہو گئی ہے عورت وچ کی ویکھو دین عورت وچ دین داری ویکھو پاویں کالے رنگ دی ہوئے ماڑے کر دی ہوئے کی ویکھو انجلی توانوں سمجھانی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نو رات پیرا دے رہنے پیرا دین دیا دین دیا ایک مکان تے پہنچے اندرو گفتو شنید دی آواز آ رہی ہے ٹھہر جاندے نے ایک پاسے امی بیٹھی ہے دوجے پاسے اوندی بیٹی بیٹھی ہے ماں بیٹی نو کہہ رہی ہے دودھ وچ پانی پا دے دودھ وچ پانی پا دے دودھ زیادہ ہو جائے گا پیسے زیادہ آ جان گے امیر مومنین نے کن لایا سبحان اللہ تے جڑا بیٹی نے جواب دیتا سمنا با دیا او فیصلہ با دیا اردا گرن تو آن والے کتاب اب سننا دیا پروانے سن جڑی بیٹی نے گل آکھی ہے او سونے دے پانی نہ لکھن والی ہے ایتھے دعا کر لگا اللہ تیریاں میریاں ماواں پینا بیٹیاں انج دیاں ہو جان آمین اللہ تیری بیٹی بولے تین جی بولے اور تیری بہن بولے تین جی بولے سبحان اللہ بیٹیاں دی امی امیر المومنین نے منع کر دیتا ہے آج تو بعد دودھ وچ پانی کوئی نہ پائے تے ماں کہیں دیئے نہیں میری یہ بیٹی ہے کیڑا امیر المومنین ویندا پہ آئے تے بیٹی نے جواب دیتا ہے سونے دے پانی نہ لکھن دے قابل ہے اے میری امی اگر امیر المومنین نہیں ویندا پیا تیرا میرا تے امیر المومنین دا رب تے ویندا پیا ہے تیرا میرا گھوا تیرا میرا تے ساری کائنات دا کون ویندا پیا ہے اچھی بول پیار نل بول محبت نل بول اچھی بول پیار نل بول محبت نل بول او تیرا میرا تے ساری کائنات دا کون ویندا پیا ہے رب تے ویندا پیا ہے امیر المومنین نے اسلم غلام نو حکم دیتا ہے اے مکان تے نشان لگا دے سبحان اللہ انہاں دوواں ماں بیٹیاں نو ہائے ماں بیٹی نو میری عدالت وچ پیش کرنا ہے او صبح ہندی ہے اللہ اکبر کبیرہ تے امیر المومنین دی عدالت لگی ہے دوواں ماں بیٹیاں نو پیش کیتا جاندا ہے اے تھر تھر کمبدی ہے کہ امیر المومنین نے کیوں بولا امیر المومنین آندے اما جان میں تیرے کولو تیری بیٹی دا رشتہ منگنا وا میں تیرے کول تیری بیٹی دا رشتہ منگنا وا امیر المومنین جی اسی مالدار نہیں ماڑے ہاں دین جوگے کچھ نہیں تے اللہ دے نائے نبی دا پروانہ کی آندے امیر المومنین کی آندے نے نی اما جان میں تواڈی مالی دولت نہیں ویکھی تیری بیٹی دی ایمانی دولت ویکھیے میں تیری بیٹی دی ایمانی دولت ویکھی ہے سبحان اللہ اور اپنے بیٹے آسم نال نکاح کیتا ہے ایک خلیفہ بنیا جنوں عمر بن عبدالعزیز آکھیا جاندا ہے عمر بن عبدالعزیز نوں خلیفہ راشد وی آکھیا جاندا ہے وہ اس لڑی وچوں پیدا ہویا سبحان اللہ آ ایک اور جگہ تے لے کے جاواں حضرت ام سلیم آکھو رضی اللہ تعالی انہا بیوہ ہو گئی ہیں خامد چلا گیا فوت ہو گیا ہے تے بیٹے دا نائے انس رضی اللہ تعالی آنو کتے پہنچے میرے والت وجہ رکھو ام سلیم بڑیاں خوبصورت سن حضرت طلحہ نے پیغام کلے ہے نکاح دا کاندہ پیغام کلے ہے نکاح دا پیغام کلے ہے فرماندیاں نے میری کو شرطے تیرے میرے عقیدے وچ
फर्क है, मैं ते इस्लाम दी दाइया बन गई हां, यानी इस्लाम वे चली गई हां और इस्लाम दी दावत देनी आ। सुभान अल्लाह, अगर तू निकाह करना चाहना है ते इस्लाम नु कबूल कर ले। किनु कबूल कर ले? इस्लाम नु कबूल कर ले। हजरत तलहा ने दावत नु कबूल कीता है ते आंदे गिने अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलहु। इस्लाम कबूल कीता है और अम्मा जी उम्मे सुलेम ने रसी अल्लाह तआला नहा अवेला तेरे हर शादी ते लड़ाई हक मैरी ना होए, हक मैरी ना होए, डांगो डांगी उधरों लड़ाइयां दे आवाज हुंदे ने। उम्मे सुलेम ने आख्या तू इस्लाम कबूल कीता, मैं इनू ही हक मैर बना दिता है। मैनू की बनाया? हाय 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 हाय, तू आना जी शरी लिख लो। की शरी लिखी है? एक मैयत, एक शादी के मौके से जिन्होंने कभी कोई गल नहीं की थी, वही उथे प्रधान बने होंगे ने। पता किसे गल का? ओ बोलो, पता किसे गल का नहीं होंगे। साड़ी उथे पेश की जाती है, अंज कर लो जी, अंज कर लो जी, साढ़े उथे चढ़ाई की होंगी है। जो मैयत नू दफन करो, मिट्टी होर पाओ जी, होर पाओ जी। हफे जी तुहानू कहना पता, मैं नहीं सारा तो तेनू ही पता है। तो नबी पाक ने की फरमाया? डेढ़ हाय गिठ तो कबर उची ना करो। तो सुन्नत की मुखालफत करना? मेरे आका ने फरमाया जरा मेरी मुखालफत करता उनका मेरे नाल ताल्लुक नहीं। ते हक मेहर दे लिख लो जी, किसी की ताकत तो जिनी है उनके तो वध किसी दे वदन पाना नहीं चाहिए। ते इन्ने भी ना गिर जाओ कि बिल्कुल ही हकीर नाल औरत नू समझो। हक मेहर औरत दा आखो सारे, ओए औरत दा हक है, उनू दियो। हां अपनी मर्जी नाल छड़ दे, उंदी मर्जी ओ खाओ पीओ। कुरान दी गल है, मैं एक एक बात वर जावां ते मेरी किन्नियां गल्लां रह जाणियां ने। सुनो, हक मेहर शरी कोई भी पाबंदी, इस्लाम ने कोई पाबंदी नहीं रखी। वली आया इथे गल्ला दो चार पल्ले बनन वालियां ने। नबी मूसा रज़ी अल्लाह तआला नो काल काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला निकाह इल्ला बिवलीन रवाहु मुस्लिमुन। वली तो बगैर लड़की औरत दा निकाह? इथे जोर लाओ, जोर लाओ के निकाह ये जरूरी है। आवाज दरा तुहाड़ी आवाज बड़ी जरूरी है। वली तो बगैर निकाह? कोड मैरिज करन वाला जना कर दे, नठ के शादी करने वाला लड़का होए लड़की होए जना कर दिया ने, ला निकाह इल्ला भी वलीयन। उस अदालत नू मैं की कहां, उस जज नू मैं की कहां जिन्नू दीन इस्लाम तो वाकफियत नहीं। जड़ा किसे दा ऐसा निकाह करवांदा है, उन्हें सारी उम्र अपने पल्ले की पाया है? गुनाह पाया है। ला निकाह इला भी वलीयन। और इस्लाम आखो जिंदाबाद, इस्लाम इस्लाम। वो चीफ जस्टिस खान का चीफ जस्टिस है जड़ा आंदा जी आईन जरूरी है, इस्लाम पहलो जरूरी नहीं। अल्लाह पाक इन हदायत नसीब फरमाए। अगर हदायत के काबल नहीं, असी उस जज नू जज नहीं मनते जड़ा इस्लाम नू पिछे करे, आईन नू पहले करे। सब ते अगे बोलो कौन आएगा? इस्लाम। की आएगा? इस्लाम। मावा भैणा की तहफ्फुज़ करने वाला, तुहानू इज्जत देने वाला, बोल दे जाओ, तुहानू इज्जत देने वाला, तुहानू बका बावकार चलाने वाला, औरतां दे हया दे पर्दे दा तहफ्फुज़ करने वाला इस्लाम। ला निकाह इल्ला बि वलीयिन, वली तो बगैर निकाह नहीं। हाँ इत्थे एक गल, वली भी एडा जाबर ना होए लड़की कोलो इजाजत लै, ये भी नबी पाक ने फरमाया जुलम ना करो। तेरी बेटी जवान हुई है या तेरा बाप चला गया, तेरी बहन जवान हुई, उन्दे कोलो पुछना भी। ते सोने नबी नू कहन लगे लड़कियां ते बोल दिया नहीं, शर्मो हया वालियां हुंदियां ने। मेरे आका फरमांदे ने उन्दी खमोशी रजा मंदी है। किथे किथे दीन ने वजाहत नहीं की थी, उन्दे बगैर पुछन तो भी मैं ते कर रहा, क्यों तू कर रहा है भाई? मैं ते फलाने नू धी दे बैठा,
ए जुर्म करना। इस्लाम ने बोलो सख्ती की थी, मुहब्बत जोड़ी है, मुहब्बत तेरी बेड़ी जवान हुई उनके नाल तेनू मुहब्बत है, प्यार है, तू बेटी नू पाले है, बड़ी शफकत की थी है, उनकी रजा मंदी नबी पाक दा हुक्म है, उनकी रजा लेना किंदा हुक्म है। ओ बोलो सारे मसला याद कर लो, वली ते जनाब बेटी दी रजा मंदी तो बगैर दोवे कम नीचे चल दे। इना दोवां नू मलहूजे खातर रखना, सुन जरा ध्यान लाल। ओ निकाह लगे और तेरे ते मेरे पैगंबर जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक मेहर दी गल तेरे सामने वादे कर देवा। मेरे आका खलोते ने, सहाबी भी बैठे ने, ये कौन वारी औरत आई, सोनिया मैं तुहाडे नाल निकाह करना चाहनी आ। मेरे आका फरमांदे ने मैनू जरूरत नहीं। एक सहाबी आंदा, सोनिया मेरा निकाह कर दियो। आपने फरमाया तेरे कोल कोई चीज है कि नहीं, सोनिया मेरे कोल सिर्फ इको चादर है। आपने फरमाया कोई अंगूठी भी है कि नहीं, सोनिया अंगूठी कोई नहीं। फरमाया की है तेरे कोल, कहन लगा कुरान दियां चंद सूरत मैं याद कीतियां ने, याद करवा दे, तेरा हक महर अदा हो गया। आज शरी क्यों इनिया लड़ाइया पाई ने, हम अगे सुनो। तेरे ते मेरे आका ने फरमाया लड़की वाले ते बोझ, इनी बरात लेके आवांगा इनी जान दिया जी गुस्सा चाहिए सब, नहीं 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 रिश्ता देना ते ना दे। ए विगड़े बोलते ने, कौन बोलते ने, और जिन्नू हाय धी दे छड़ी या जिन्ने तेनू उन्हें कोल की रखे। अल्लाह कोई भी अपनी बेटी वालों परेशान ना होए, आमीन कहो, कोई भी परेशान ना होए। सब तो बेहतरीन दावत, दावते वलीमा है, वो किन्ने करनी है, तो तू उधर बोझ पाने। अब्दुल रहमान बिन औफ कवो कवो, ये तो मुबशर सहाबा विचों ने, अब्दुल रहमान बिन औफ कपड़िया नू रंग लग गया, नबी पाक ने फरमाया अब्दुल रहमान बिन औफ बड़े खुश हो, मेरे आका दी तबीयत, मैं सदके ते कुर्बान जावा। अब्दुल रहमान बिन औफ की गल फरमाया, सोने मैं शादी कर लीए। आपने फरमाया बीवी नू हक मैर की दिता है। यार एडिया प्यारियां गल्लां ते सुभान अल्लाह नू जी नहीं जे करदे, आ गल्लां ही सुन वालियां ने, एडिया नी कीमती गल्लां लेके आया। अल्लाह पाक तेनू मैनू अपनान दी तौफीक नसीब फरमाए। सोनिया मैं शादी कर ली है। आपने फरमाया हक महर की दिता ई, कहन लगा सोनिया खजूर दी जिड्डी गिड़क हुंदी है नी सोने दी डली दिती है। आपने फरमाया तेनू मुबारक होए, हुण की कर वलीमा की कर। ओए बोलो, वो खान नू जी करदा जे किसे दा वलीमा के नहीं, कई तो धक्के ना वड़ जांदे ने, वो ते चोर ते डाकू बन के वड़िया है, इंज वड़ना भी नहीं। दावते सब तो बेहतरीन दावत, दावते वलीमा। मेरे आका ने फरमाया सब तो बदतरीन भी दावत दावते, इन्हां जो फर्क की है, फर्क सुनना जे। जिस दावते वलीमा अंदर वड़े वड़े आए, चौधरी आए, प्राडो ते आए हैं, बड़े बड़े जनाब सलामियां देने वाले आए, ओ दावते वलीमा बदतरीन है, जिंदे विच गुराबा ते मसाकीन शामिल। अज लोग आंदे नक रखो नक, मैं सवेरे दरसे जाख्या बड़े तड़फे बंदे, मैं आख्या यार मैनूं तो पता नहीं तुहाडी एड्डी वड्डी मर्द वध गई है, हैं मैं आख्या जिहड़े सलामियां पांदे हो सूद करदे हो कि नहीं, मैं हजार दिता ते वापस बोलो, मैं नहीं लेंदा, मैं तो उन्हें तुहानू समझाण वास्ते आना, हजार दिता ते किन्ना कापी पिसल लैके बैठा है। रात में मियाँ बीवी बैठे ने नक ते हथ रखिया, ना यार मैं ते 5 लाख का अंदाजा लाया सी, क्योंकि फलाने नू मैं इन्ने दिते, फलाने नू मैं इन्ने दिते, फलाने नू मैं इन्ने दिते, कट्ठे किन्ने होए ने, ऐ ते सानू घाटा पै गया, खाना पल्यों पै गया। वह फैसला बदी होया, तुसीं कुन्ने जे बोलदे ने खाना पल्यों पै गया, हिसाब लाने वाले दी दावत, ये दावते वलीमा नहीं होई। जाओ 5-6 हदीस दिया किताबा उठाओ, सहाबा ने इंज वलीमा नहीं कीता। हां तावन जरूर करो, कोई माड़ा है
हजरत अली अल मुर्तजा ऐ ते सानू शर्फ हासिल है। मिसाल भी देंगे अल्लाह दे कुरान विचो देंगे, मुहम्मद दे फरमान विचो देंगे। आखो आ मसलक अहले हदीस, आखो मसलक अहले हदीस। ऐ जड़ियां बातां जरूरी ने मसलक अहले हदीस होन ते यार अगयार मन गए ने दुनिया कैनात सच्चा मसलक है ते मसलक अहले हदीस। जदो हलाले की वारी आउंदी उदो कम की आउंदा मसलक? आहो बोलो मसलक अहले हदीस। जो काम तुहाडा बन जाए फिर आंदा आफो जी दसो गुराह कढ़ो। मौलाना अब्दुल कादर आजाद कहो रहमतुल्लाह अलैह, चलो अही दुआ कर दियो बंदियां दे बहुत बड़े आलम ने, बादशाही मस्जिद दे खतीब सन। केड़ी मस्जिद दे? बादशाही मस्जिद दे खतीब। उन्हां दे किसे अजीज ने तलाक दे दी, असी बुहारी पढ़ते सा। हाफिज अब्दुल रशीद साहब मेरे उस्ताद दे मोहतरम, दुआ करो अल्लाह पाक उन्हां दी कबर रोशन फरमाए। बड़े खुले मिजाज के मालिक सन, बैठे सन इंज। ते अब्दुल कादर आजाद साहब आए, उन्होंने नाल को अजीज भी आया, तलाक दे बैठा। ते आप साहब को फतवा लैन, मैं आखिया जी हूं की होया, घर की गल आई उन्होंने हलाला करा। ते आप साहब मैंने तू चुप कर, उस्ताद झिड़क सकता ना। मैं जी नहीं, इनू तू लस्सी भी पिया दी, इन आखो हूं हलाला कराए। अपने घर की वारी आए फिर किधर आते ने मसलक मसलक मसलक। मन जाओ मन जाओ मन जाओ, अल्लाह सुल जलाल दी कसम जे मोबाइल गवाह है। रफा ये दैन करे ते पीर अब्दुल कादर जिलानी, आमीन कवे ते पीर अब्दुल कादर जिलानी, सीने ते हाथ बन्ने ते पीर अब्दुल कादर जिलानी। ओ साडे इंशाल्लाह मेरा मसलक किसे मौलवी दा बनाया नहीं, किसे खतीब दा बनाया नहीं, किसे अदीब दा बनाया नहीं। मेरा मसलक बनाया रब्बे जुल जलाल ने बनाया ते मुहम्मद रसूलुल्लाह ने बनाया। आखो अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे आका ने फरमाया हलाला करन वाले करवान वाले ते की होए? उची बोलो लानत होए। ए जोड़ जोड़ दा ते मसलक, टूटे जोड़ जोड़ दा मसलक। अज दा जुमा मैं आखे दी याद करना, तेरे ते मेरे पैगंबर जनाबे मुहम्मद प्यारे अली दा दावते वलीमा कर लगे ने। किसे सियाबी ने बकरा दहाए छतरा दे दिता है, किसे ने पनीर खजूरा, बेहतरीन दावते वलीमा होए मदीने विच अली अल मुर्तजा दा होए। मेरे आका सहाबन बुला बुला के कह रहे ने आजो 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 खाना, वाह सोने जिंदा मेजबान आमना दा लाल होए। अल्लाहु अकबर कबीला ते अली अल मुर्तजा जिंदे दामाद हुण सुभान अल्लाह। यानी दावते वलीमा बेहतरीन चीज है, जोड़ जुड़ गया मिया बीवी बन गए ने सुबहान अल्लाह। हुण करना की है? वाला हुन्ना मिसलुल्लाज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ वलिर्रिजाल अलैहिन्ना दराजतुन वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम। अल्लाह ने मियां बीवी दे हक बड़े सोने दोवां दे बनाए ने, लेकिन फजीलत अल्लाह ने मर्द नू दिती है, बंदियां नू दिती है। अल्लाह कुरान सुनो, अर्रिजालु कवामून अलन निसाई बिमा फज़लल्लाहु बाज़हुम अला बाज़िम व बिमा अन्फ़क़ू मिन अमवालिहिम फस्सालिहातु क़ानितातुन हाफिज़ातुन लिल्ग़ैब बिमा हफ़िज़। मर्द नू औरत की बनाया, ये फजीलत किन्ने दीती है? इत्थे भी तुहाडी आवाज सलो गई है, मर्द औरत उते हाकम किन्ने बनाया? क्योंकि मर्द जड़ा माल खर्च कर दे ते फसवाली हाथ कानी तातन, नेक और जड़िए अपने खामन दी ताबेदारी कर दिए, उन्दे माल दी हिफाजत कर दी अल्लाह दी तौफीक नल। वल्लाती तखाफून नुशूजा हुन्ना फाइजु हुन्ना वहजरु हुन्ना फिल मजाजी वद्रिबु हुन्ना फाइन अतानकुम फला तबगु अलैहिन सबीला इन्नल्लाह हकाना अलियं कबीरा। ते जड़िया औरतां थोड़िया बादियां खराबी करन, औरत रुखामंदी की करनी चाहिदी है? उची बोलो
अपने खावन की ताबेदारी करनी चाहिए। मेरे आका ने फरमाए औरत नू एनी ताबेदारी करनी चाहिए, अगर तंदूर ते रोटी लगांदी होवे खामद ने बुला ले रोटी सड़ दिए ते सड़ जाए किंदे कोल हाजिर हो जाए, अपने खामद कोल हाजिर हो जाए। सुभान अल्लाह, कई बात सुभान भी हुंदियां ने, लड़ाकियां भी हुंदियां ने, लड़ाई झगड़े करन वालियां भी हुंदियां ने। मेरे अल्लाह दे कुरान ने बात की वजाहत की दी है, उन्होंने समझाओ उन्होंने बिस्तर अलग कर दे, उन्होंने मारो पर चेहरे थे नहीं मारना, अगर वह सीधी रात आ जाओ फिर वह पहलियां गल याद भी नहीं करवानिया, ज्यादतियां भी नहीं करनिया। सुभान अल्लाह, उन्होंने नाल चलान औरत नू अपने नाल, खावां दे ना जनाब फहमो फरासत दा मालिक होए, उन्होंने पता लगे मैं अपनी औरत नू किवें चलान है, क्योंकि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह पाक ने नू टेढ़ी पसली विचों पैदा किया, इनू सीधे करन दे चक्करां विच ना चले जाया, जे टुट जाएगी सीधी नहीं होएगी। अल्लाह ने पैदा ही इंज कीता। सुभान अल्लाह, और मिसाली शौहर की गल सुनान लगा, मेरे आका दे बारे अम्मा जी ऐशा सिद्दीका तैयबा ताहिरा मुसखिया फरमांदियां ने, खैरुकुम खैरुकुम ले अहले ही वाना खैरुकुम ले अहले ही। मेरे आका दे नहाए सोने नबी दा फरमान, साए वो बंदा बहुत बेहतरीन है, वो बंदा बड़ा बेहतरीन मिसाली शौहर जड़ा अपने घर वाली वास्ते बेहतर है। सुभान अल्लाह, और मैं तुहाडे सारे नालों अपनी घर वाली वास्ते बेहतर हाँ, मेरे आका फरमा रहे ने। और अम्मा जी ऐशा सिद्दीका तैयबा ताहिरा मुसकिया नू सियाबी पुछदे कि अल्लाह दे रसूल घर की कर दे ने। सुभान अल्लाह, मैं सदके ते कुर्बान जावां, वो जिंदी बीवी गवाही दे कि मेरा सरताज बड़ा चंगा है, मेरा मिठू ते बबलू बड़ा चंगा है। सुभान अल्लाह, वो जिंदी बीवी गवाही दे उंदे क्या कहने उस खावन दे, आदरा प्यार ना सुन ले। मेरे आका नू पुछया है, अम्मा ऐशा सिद्दीका नू पुछया जांदा है अल्लाह दे रसूल घर की कर दे ने, अम्मा जी ऐशा सिद्दीका फरमांदियां ने अल्लाह दे रसूल कर दे कम काज कर दे ने। सुभान अल्लाह, अपनी बीवी नाल झाड़ू दिताई इंदे विच तेरी शान घट नहीं चली, अपनी बीवी नाल कपड़े साथ लवा दिते नहीं तेरी शान घट नहीं चली, अपनी बीवी नाल बर्तन धो दिते नहीं इंदे नाल तेरी शान घट नहीं चली, ए ते अल्लाह पाक ने रहमत फरमा दी है तेरे ते। सुभान अल्लाह, मियां बीवी दा सलूक होए, खाना भी कट्ठा खांदे ने, कम काज भी कट्ठा करदे ने, एक दाए कर दी देखभाल भी कर दे, ना घर दा निजाम चुछलान है ते मेरे आका कर दे कम काज कर दे। अम्मा जी ऐशा सिद्दीका फरमांदियां ने जदों मस्जिद विच आवाज आ जांदी अल्लाह अकबर, नबी पाक घर छड़ के किथे जांदे, बोलो ओ किथे जांदे, इत्थे आंदा मैं सौन लगा चादर दियो नजरा सौ लवा, इन्हें अल्लाह अकबर नाल प्यार नहीं किया, किंदे नाल नींद नाल प्यार किया, किंदे नाल ओए कमी दूर करोगे। बड़ा मजा आंदा जदों अदान होए ना, बड़ा मजा आंदा सौन दा, ते उहदी वजह की कदी वजह वेखी जे, उदो शैतान थापड़ियां देंदे सौ जा अल्लाह शैतान कोलो बचाए, अल्लाह शैतान कोलो बचाए। तेरे ते मेरे पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जड़ा बीवी कोल जाए पहली मुलाकात शादी दी होए दुआ करे अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका खैरा व खैरा मा जबलता अलैहि व औजु बिका मिन शर्रिहा व शर्री मा जबलता अलैहि। अपनी बीवी दी पेशानी ते हाथ रखे दुआ करे किंदे कोल, इत्थे आंदे ने मसैरी बनाओ गाने चलाओ एंट्री हो रही है दूल्हे दी, ओ याद करो दुआ करे अल्लाह मेरे वास्ते मेरी बीवी दी भलाई मेरे मुकद्दरां विच कर दे, जिस भलाई ते तू उन्हूं पैदा फरमाए और इंदे विच जड़ा शर रखे आई अल्लाह उंदे कोलों बचण वास्ते मैं तेरी पनाह विच आउना, जड़ा दुहला ए दुआ कर दे फिर उंदी हिफाजत कौन कर दे। बीवी वालों भलाई मिली कि ना बई, ये कौन वाला आया सोनिया, मेरे जिम्मे बीवी दे की हकूक ने। आपने फरमाया खाना खाए थे ओनू भी
बोलो ओनू भी खवा कपड़े पाए थे ओनू भी पवा ते ओनू मारे ना घर गालियां बदतरीन बंदा मैनी मेरे सोने नबी ने आखे वो बंदा अच्छा नहीं वो बंदा अल्लाह तुहानू अच्छा बनाए हर वगत डंडे चुकी रख दे इन्नी तेनू बुरी लगती है अल्लाह के नाम से तू बीवी बनाया उन्हें उसने सलूक कर उन्हें जो होएगी कोई खराबी कुरान ने आखे है अल्लाह पाक ने उन्हें जो खूबी भी रखी होएगी उन नजरअंदाज कर दे ते खूबी नू पकड़ ले इख्तियार कर ले तेरा घर जन्नत बन जाएगा तेरा घर जन्नत बन जाएगा। मेरे आका ने फरमाया वो बंदा बड़ा बुरा है जड़ा अपनी बीवी नू बोलो हौली जा हौली नवा बोलो जड़ा गाला कढ़ दे बोलो नहीं जे बोलना जड़ा गालियां देंदा अल्लाह गाली कढ़न तो बचाए साड़ी जुबान नू अल्लाह गाली तो बचाए जड़ा गालियां कढ़दा मारदा नबी पाक ने आखिया मैं नहीं मेरे को हवाला मौजूद है हदीस मौजूद है वह बंदा अच्छा नहीं बिला वजह ही गालियां कढ़दा रे ते बिला वजह औरत भी लान तान करने वाली अच्छी दोवे की गल कर लो तुहाड़ा दिल ठंडा होएगा तू सामी एवं नहीं सी बोलना जड़ी औरत बदतमीजी नाल बोले लान तान करे इत्थे दो तीन गल्लां आउण लगियां ने मेरे आका ने फरमाया वो अच्छा नहीं जड़ा गालियां देंदा मारदा ते जड़ी औरत लान तान कर दी मेरे आका दिन मैं जहन्नम वेखी एडी बुरी अग नहीं वेखी जिनी ओ दिन वेखी है सोनिया वेख्या की है फरमाया मैं औरतां नू जलदिया सड़दिया वेख्या वजह की है लान तान कर दी है खावन दियां बुराइयां कर दी है ना शुक्री कर दी है अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाहु ताला नू मायसा दी देरावी ने कई बीबियां सारी उम्र बंदा बड़ा खवांदा रहिंदा है पिलांदा रहिंदा है कि दोस्त मेरे को इत्थे आया अल्लाह दे घर दे हाल बेहतर फरमाए आंदा जी मैं थोड़े जे मेरा अरसा होया कारोबार भी ओ नहीं रहा चहल पहल भी ओ नहीं रही थे बीवी मुख मोड़ गई है पर मैनू अपनी बीवी नाल लगन बड़ी अल्लाह सब दे घर अंदर अमन पैदा फरमाए रहमता फरमाए बरकत फरमाए हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला नू फरमांदे ने नबी पाक ने फरमाया औरत दी खसलत की है जदों थोड़ी जे तंगी दे दिन आए आंदी है जदों दी आईया तेरे घर कुछ वेख्या सारा गोजी भुल जांदी है सारा गोजी भुल जांदी है ना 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 जड़ी औरत सबर करदी है सुभान अल्लाह लान तान नहीं करदी ना शुक्री नहीं करदी अल्लाह दे पाक पैगंबर ने फरमाया सुरह रंग दियां सवारियां जर्द रंग दियां सवारियां होनगियां उन्हां उते बिठा के इनू खुशबुआ अंदर बसा के जन्नत अंदर इंदे खावन दे हां पेश किया जाएगा सुभान अल्लाह। और मेरे आका ने फरमाए नी बीबी सदका करया करो सदका करया करो मेरे आका ने फरमाए अपने इन्हां उंगलियां दे उते पढ़िया करो सुभान अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह सुभान अल मलिकुल कुद्दूस कईआं ने एडियां एडियां लंबियां तस्मियां फड़ियां हुंदियां ने वाक करदियां जांदियां ने सस दे गिले करदियां जांदियां ने वाक करदियां जांदियां ने बंदे दे गिले करदियां जांदियां ने उधर जनाब मनके ते मलका मनका उठिया जा रहा है जो नामा माल खुलेगा मन के उते लिखेगा मेरा बंदा चंगा नहीं बड़ा ही अंज थी लिखा होगा कि जा लिखा होगा सुबहान अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह सुबहान अल मलिकुल कुद्दूस। मेरे आका फरमाते ने कियामत वाले दिन पोरे बोलन गए हाथों के पोरे औरत दे बोलन गए गवाही देंगे जिन्ना उते पढ़िया होगा सुबहान अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह सुबहान अल मालिकुल कुद्दूस अल्लाहु अकबर कबीरा। वो बीवी दे भी हक ने ते मर्द दे भी जदों खाए उनू खिलाए जदों पहने उनू पहनाए एवें दी मार ना मारे हुस्ने सलूक नाल पेश आए। और अम्मा जी ऐशा सिद्दीका तैयबा ताहिरा मुसखिया फरमांदियां ने कि सोने पैगंबर जदों खाना तनावल फरमांदे इत्थे मैं मुंह रख के पानी पीती अल्लाह दे रसूल उसे जगह ते मुंह रख के पानी पीते करदे सुभान अल्लाह।
दिलदारी दे अंदाज दसे ने, मुहब्बत दे अंदाज दसे ने सुभान अल्लाह। और आका उसे बोटी नू गुशद वाली नू उठा के जड़ी अम्मा आयशा सिद्दीका दे मुंह नू लगी हुंदी सुभान अल्लाह, अपने मुंह विच पा लैंदे सुभान अल्लाह। दिल दगी किवें फरमांदे मेरे आका बाहर गए ने, फरमाया से आबा तुसी अगे चले जाओ। अल्लाह दे रसूल ने फरमाया अम्मा आयशा सिद्दीका नू, आयशा अज दौड़ ला के वेखिए कौन अगे लंघदा है। दौड़ लाईए अम्मा जी आयशा सिद्दीका अगे लंघियां ने अल्लाह दे हबीब पैगंबर जनाबे मुहम्मद, और सारी कहना दर रहबर ते लीडर पिछे रह जांदे ने सुभान अल्लाह। एक होर मौका आए ते मेरे आका फरमांदे ने अज आयशा दौड़ लाईए, फरमाया मेरा अगे नालो जिस्म भारी हो चुके है, अज मैं पिछे रह जानी हाँ। अल्लाह दे रसूल अगे चले जांदे ने सुभान अल्लाह, ते आका फरमांदे ने आयशा क्या मैं तेरी वारी उतारी है कि नहीं, वो बदला झुकाया कि नहीं झुकाया सुभान अल्लाह। मेरे आका ईद का मौका है, मस्जिद नबवी दे अंदर मुजाहिदीन ट्रेन कर रहे ने, हाय मशक कर रहे ने सुभान अल्लाह। अल्लाह दे रसूल खलोते ने, अम्मा जी आयशा सिद्दीका ने अपना चेहरा मुबारक नबी पाक दे कंधे ते रखे है। अल्लाह दे रसूल उन्नी देर खड़े ही रहिंदे ने, अम्मा जी उन्हां दा किन्नी देर फन विंदियां रहिंदियां ने सुभान अल्लाह, उन्नी देर पिछे नहीं हटे जिन्नी देर अम्मा आयशा सिद्दीके रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पिछे नहीं हटियां। किन्नी मुहब्बत दा अंदाज़ है, ये चीज़ां ले आ अपनी जिंदगी अंदर। अम्मा आयशा दी जिंदगी पढ़िया कर, अम्मा फातिमा तो ज़हरा दी जिंदगी पढ़िया करो, अली अल मुर्तज़ा दी जिंदगी पढ़िया करो। हज़रत अली नू किसे ने पुछया रज़ी अल्लाह तआला नू, दसो ना फातिमा दे बारे की कहिंदे हो? हज़रत अली फरमांदे ने फातिमा ऐसा फुल है, अज चली भी गई है मेरा दिमाग उंदी खुशबू नाल अज भी मुअत्तर है, उंदी खुशबू नाल अज भी। ते जिंदी बीवी फौत होए, हदीस पाक अंदर मौजूद है, उंदी चार पाई दे कोल खड़ा होके खावंद आखे मैं अज तक अपनी बीवी ते खुश रहा। अल्लाह दे रसूल ने फरमाया वो जन्नत दी हकदार बन जाएगी। खावंद कवे गुजरां वाले दी गल, एक बंदा बड़ा मालदार फैक्ट्रियां दा मालिक, बीवी काले रंग दी, रंगा विच कुछ हर चमकन वाली चीज सोना, आखो आखो हर चीज चमकन वाली सोना नहीं हुंदी। बड़ा फैक्ट्रियां दा मालिक है, उंदी बीवी फौत हो गई, आंसू बहांदा जा रहा है। किसी ने आख्या तेनू कोई रिश्तियां दी कमी है, तेनू रिश्तियां दी कोई कमी है, जिधर उंगली करे रिश्ता मिल जाए। उन्हें आख्या इंदे वर्गी कोई हो सकदी? किन्ना सुकून दिता होएगा। खैरुकुम खैरुकुम लियाली वाना खैरुकुम लियाली, जड़ी औरत अपने खावन की दुआ लेंदी होए कह सुबहान अल्लाह, जड़ी बीवी अपने खावन की दुआ लेंदी होए, ते जड़ी बीवी अपने खावन की गवाही देंदी होए। इधर भी तो गल आ जाए ना, इधर भी बात सुनो, टाइम बेवफाई कर रहा सुन, तेरे ते मेरे पैगंबर जनाबे मोहम्मद अपनी बेटी हजरत रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दा निकाह कीता उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दे नाल निकाह कर लिया। तू तो बेटी गिरे करीब उंदी शादी हो जाए, अपने घर विचों सालन भेजने, अपने घर विचों अपनी बेटी वास्ते कोई चीज भेजने। अल्लाह किसे दी बेटी दुखी ना होए, बाप नू दुख दा पता है, मावां नहीं जानदियां, बाप जानदा है। और मेरे आका ने फरमाया, कल मैं हदीस पढ़ी कि बंदा कई बिना बेटियां तो भी असमाया जांदा है, जिन्हू अल्लाह ने सिर्फ बेटियां दितियां होन बेटा ना होए। अगर उन्हां दी तालीम तरबियत अच्छी कर दे, उन्हां दी देखभाल कर दे, दिन रात उन्हां वास्ते मेहनत मजदूरी करके उन्हां नू जवान कर दे, फिर उन्हां दी शादी कर देंदा है। मेरे सोने नबी ने फरमाया मेरे नाल इंज होएगा जिवे दो उंगलियां कठियां ने। वो छोटी नेमत है। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उसामा बिन ज़ैद नू भेजे कि जा मेरी बेटी नू सालन दे या सुबहान अल्लाह।
हजरत उसामा बिन ज़ैद जांदे ने, एक पासे प्यारे उस्मान बैठे ने, दूजे पासे जनाबे रुकैया बैठिया ने। ते हजरत उसामा बिन ज़ैद ने एक खाना दिता ते ए मंजर वेंदे रहिंदे ने, लेट हो जांदे ने। आका फरमांदे ने उसामा बिन ज़ैद की गल लेट आया, अल्लाह दे रसूल जी मैं तुहाडे उस्मान नूं ते तुहाडी रुकैया नूं बड़ा ही खुश वेख के आया वा। ते मेरे आका मुहब्बत नाल बैठे उठ पे, फरमाया ए उसामा बिन ज़ैद मैनू एक वेरा फिर ते दस, अल्लाह दे रसूल मैं तुहाडे उस्मान नूं और तुहाडी रुकैया नूं बड़ा ही खुश वेख के आया वा। ओ जिंदी धी दुखी उंदा सारा जग दुखी, ओ जिंदी धी सुखी उंदा सारा जग सुखी। सुभान अल्लाह। हजरत उसामा बिन ज़ैद फिर दसदे ने, मेरे आका फरमांदे ने मेरे अबू बकर नूं बुलाओ, मेरे उमर नूं बुलाओ। उन्हां नूं बुलाया जांदा है, उसामा बिन ज़ैद इन्हां दे सामने मैनू फिर एक वेरा दस, अल्लाह दे रसूल जी मैं तुहाडे उस्मान नूं और तुहाडी रुकैया नूं इंज वेख के आया जिवें आसमाना तो फरिश्तियां दी जोड़ी उतर आई है। और मेरे आका ने खुशी नाल हाथ झुके, ऐ मेरे अल्लाह मैं उस्मान ते राजी हां, तू ही उस्मान ते राजी हो जा। सुभान अल्लाह। और वेखना बीवी दे नाल हाय खां किड्डी बड़ी जिम्मेदारी है, मैदाने बदर दा मैदान सजिया होया कि हजरत रुकैया बीमार ने। मेरे आका फरमांदे ने उस्मान प्यारिया तू मैदाने जंग विच नहीं जाना, मेरी बेटी ते तेरी बीवी रुकैया बीमार है, इंदिया तमारदारियां कर, मैं मैदाने बदर विच तेनू अपने नाल समझांगा। सुभान अल्लाह। एक पासे जिहाद दा फरीज है, एक पासे बीवी बीमार है। खाम ठहरा दिता, उसामा बिन ज़ैद नूं ठहरा दिता। हजरत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला नो और प्यारे उस्मान हजरत रुकैया दे कोल ने, बुखार चढ़े खसरे दी बीमारी अंदर मुबतला ने। ते आंदियां ने उस्मान जी पता करो मैदाने जंग विचों मेरे अबू दी खरीद दी कोई खबर आई है कि नहीं। वो कमलिया जिन्हां धीआं मापिआं नाल प्यार कर दिया ने, अपने अबू दिया खैरा मंग दिया ने, अपने अबू दी खरीया दिया दुआवां कर दिया ने, पुत्र ते घरों कढ़ दे ने, धीआं सीने नलां दिया ने। सुभान अल्लाह। ए मेरा अबू है, ए मेरा अबू है, ए मेरा अबू है जिन्हें मेरे वास्ते बहुत कुछ किया। सुभान अल्लाह। धीआं दुआवां देंदियां ने, एवें हजरत रुकैया दुआ कर दिया जा रही ने, या है या कयूम बिरहमती का नस्तावीस, ऐ कैम दैम रहन वाले अल्लाह मेरे अबू नू मैदान जंग अंदर फतह अता फरमा। और मेरा यकीन दे ईमान अल्लाह तिया पैना दे उठे हाथ खाली नहीं छे मोड़दा। सुभान अल्लाह। इधर आमिना दे लाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू अल्लाह पाक ने फतह अता फरमा दी है। आका खुशी नाल वापस आ रहे ने, मेरे आका कदी इधर वेंदे ने कदी इधर वेंदे ने। मौत दा फैसला भी ते अटल है, मौत दा फैसला भी ते अटल है। हजरत रुकैया ओ भी पैगाम आ जांदा है, आखरी वेला आ गया मौत दा पैगाम आ जांदा है। और दुआ वाले हाथ हौली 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 थले आ जांदे ने, रूह परवाज कर जांदी है। हजरत उस्मान बिन अफान इन्हां दे कफन दफन दा इंतजाम करके कब्र विच उतार रहे ने। अल्लाह दे रसूल आए, कदी सज्जे वेंदे ने कदी खब्बे वेंदे ने। एक सहाबी आंदा सोनिया तुसी किनू तलाश कर रहे हो, फरमाया ना मेरा उस्मान नजर आ रहा है ना मेरी रुखिया नजर आ रही है। सोनिया महबूबा तुहाडी बेटी तुहाडा राह तकदी तकदी अपने अल्लाह कोल चली गई है। मेरे आका फरमांदे ने मैनू मेरे बेटी दी कबर ते लै जाओ। सुभान अल्लाह। और बेटिया दफन करनी आ कोई सौखी गल नहीं, बेटिया दी कबर ते मिठी पानी कोई सौखी गल नहीं। ए ते मापिया नू पता हुंदा है
दुखी हो जाते ने आंसू बहाते रह जाते ने इंज करके अदा भी पाग पहुंचे ते प्यारे उस्मान भी रो रहे ने मेरे आका ने उस्मान दे कंधे ते हाथ रखिया फरमाया उस्मान की गल है अल्लाह दे रसूल जी अज तुहाडे नाल दमादी वाला रिश्ता टुट गया है ओ जवाई चंगे बनो जवाई चंगे बनो दमाद अच्छे बनो हाय किसे दी बेटी तेरे निखा विच आई है शफकत मुहब्बत अंदाज अपनाया कर आवेख ना प्यारे उस्मान दे बारे आका कह रहे ने उस्मान परेशान ना हो अगर रुकैया फौत हो गई है मैं उंदी भैन उम्मे कलसूम तेरे निकाह विच दे देना वा और वक्त आया उम्मे कलसूम ही अल्लाह नू प्यारियां हो गईयां ते सोने नबी ने अपने दमाद उस्मान दे बारे जड़े अल्फाज कहने सुन आका फरमांदे ने उस्मान हुण मेरी बेटी कोई नहीं अगर मुहम्मद दियां 40 बेटियां हुंदियां एक रवायत अंदर हुंदा 100 बेटियां हुंदियां फौत हुंदियां जांदियां मैं तेरे निकाह विच देंदा जांदा इनकार न करदा खैरुकुम ले अहले ही वाना खैरुकुम ले अहली व मिन आयाती ही अन खलक लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाज लितस्कुनु इलैहा व जअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा इन फी ज़ालिका लायातिल लिकौमी यतफक्करून वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।